सेक्शन लाइन पे आइस आ रहा है कोल्ड रूम में, ठीक है। ये कोल्ड रूम सेक्शन लाइन पे आइस आ रहा है। तो क्या कारण से आइस आता है, सेक्शन लाइन पे सिर्फ आ रहा है। देखिए ये लिक्विड लाइन पे नहीं आ रहा, मतलब डिस्चार्ज पे नहीं आ रहा है, और सेक्शन लाइन पे सिर्फ आइस आ रहा है। कोल्ड रूम है, ठीक है ना। क्या कारण से आता है कमेंट करें, और ये कैसे सॉल्व होगा नहीं मालूम है तो कमेंट में ज़रूर आपको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। पूरा प्रोसेस देख लीजिए आप, ठीक है। ओनली सेक्शन लाइन का इशारा दिख रहा है यहाँ पे, देखिए ये क्यों आ रहा है कमेंट करें, नहीं मालूम तो हम रिप्लाई करेंगे इंशाल्लाह। जब छोटा सा क्वेश्चन है, सेक्शन लाइन पे सिर्फ डिस्चार्ज लाइन पे नहीं आ रहा, क्यों आ रहा है, क्या क्या कारण जैसे सेक्शन लाइन पे आइस आता है।